अमिताभ बच्चन तैयार हैं अपनी नई कार की सैर करने। उनकी कार लिस्ट में एक से एक लग्जरी कार्स तो थी ही, लेकिन उन्होंने अब अपनी लिस्ट में एक और नई कार ऐड कर दी है। गाड़ी की की मिलने के बाद अमिताभ बच्चन ने अंदर सीट पर बैठकर हर चीज समझ ली और बाद में गाड़ी के 2 चक्कर भी लगा दिए।